नमस्कार पीपी ओडियाणी यूट्यूब चैनल को आपण मानकु बहुत बहुत स्वागत। मु आज आपण मानक सहित कलरार गोटे रेसिपी शेयर करी सेटा होची कलरा बरा। एटा खाइबा पाई बहुत ही टेस्ट लागिबो आउ जमारू पिता लागिबो नै। आउ एही कलरा बरा को आपण माने जदि एही उपाय रे बनैबे ताले छोट छुआ माने मध्य खाइबा पाई बहुत पसंद करिवे। तो चलंतु आउ डेरी न करी आजिर वीडियोटी को स्टार्ट करिबा। आपण माने जदि एही वीडियो रे नुआ अछंती ताले चैनल को सब्सक्राइब करंतु। नुआ नुआ वीडियो देखिबा पाई बेल आइकन को दबी दियंतु। एटी मु 4 रु 5 टी कलरा नै जाईची। एबे हमें ताकू छोट छोट साइज रे काटी नेबा। आपण एथिरे कलरा मंजी को देई परिबे नहले ताकू काढी की खाली कलरा को ही काटी के एथिरे दे देबे। देखंतु ए भलिया कलरा मंजी को काढी देबे आउ ताकू सरू सरू काटी नेबे। देखंतु एठी मु कलरा को सब छोट छोट काटी नेची। एबे हमें गोटे बाउल रे दे देबा। बाउल रे दे सारला परे एबे हमें एथिरे लूण दे देबा। लूण दे की ताकू भलो भाबे गोळै देबा। जेतु कलराटा हमर टिके पिता लागे लूण दे सारला परे 5 रु 10 मिनिट ताकू घोड़ै देबा। तापरे तार जो पानी थिबो से पानी बाहरी जिवो। तापरे से पानी को चिपुड़ी की आमे ताकू साइड करि नबा। देखंतु एठी मु कलरा रो सब पानी काढी देइची। एठी हमें कलरा को दे देबा। आ मु गोटे छोट आड़ू को ग्रेट करके नैथिले ताकू दे देबा। आ मु एथिरे 2 चम्मच बेसन देइची आ 2 चम्मच चाउल गुंड देइची। एठी मु हाफ चम्मच हळदी गुंड देइची। हाफ चम्मच 2 चम्मच मु एथिरे धनिया गुंड देइची। हाफ चम्मच जीरा गुंड, हाफ चम्मच गरम मसाला, छोट गोटे चम्मच मु एथिरे कस्तूरी मेथी दे देइची। हाफ चम्मच लंका गुंड, छोट गोटे चम्मच मु जीरा पकई देइची। आ हाफ चम्मच मु जुआणी को एथिरे क्रश करके पकई देइची। आ स्वाद अनुसार लूण दे देबा। आ मु हाफ चम्मच अदा रसुण रो पेस्ट को दे देइची। एबे हमें ताकू भलो भाबे गोळै नबा। आपण चाउल जगह रे कॉर्नफ्लोर मध्य नै परिबे। एबे हमें एथिरे दरकार अनुसार पानी देइकी ताकू भलो भाबे गोळै नबा। देखंतु एठी मु भलो भाबे ताकू गोळै नैची। तथापि मोर गोटे चम्मच पाखापाखी बेसन दरकार हैला तेणु मु एथिरे बेसन दे देइची। कल्पना मोर टिके अधिक पानी हो जाइथिला बराटी ठीक शेप रे आसी पालानी। एबे हमें बेसन देकी ताकू भलो भाबे गोळै नबा। आ देखंतु बराटी ए शेप रे रहिबा दरकार। आपण ए वरिका बरा को तावा रे भाजी परिबे। एठी मु तावा गरम करि नैची। तावा गरम हो सारला परे मु 2 रु 3 चम्मच एथिरे तेल दे देइची। तेल गरम हैला परे एबे हमें गोळै के रखिथिबा कलरा बरा को एथिरे दे देबा। आपण माने ए परिका छोट छोट साइज रे एथिरे देई परिबे नहले आपण को शेप अनुसार एथिरे आपण भाजी परिबे। देखंतु एठी हमर गोटे साइड पटे बरा हे गलानी। एबे हमें ताकू ओल्टे नेबा आ ताकू एम्ति टिके टिके जाकी नेबा। देखंतु एठी हमर कलरा भलो भाबे हे जाईची। एबे हमें ताकू साइड करि नेबा और बाकी जो कलरा रहिला हमें ताकू ए परिका भाजी नेबा।
ये आमर गोटे साइड पटे कलरा हो जाइए। एबे आमे ताकू ओल्टे नेबा। ओल्टे नहीं कि आउ 5 ରୁ 6 मिनिट ताकू भाजी नेबा। देखो ये आमर सब कलरा बरा भाजी जाइए। आपण मानकु जदि भिडियोटी भल लगिला ताहले लाइक करंतु, शेयर करंतु। भिडियोटी को मु एठी शेष करूची। नमस्कार।